नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल रचर क्रिएटर में। दोस्तों, आज हम आपको रेक्सकोफ डीएक्स कफ सिरप के बारे में बताने जा रहे हैं। इसके यूज के बारे में, डोज के बारे में आदि सभी के बारे में, और इसमें आपको लेते टाइम क्या क्या परहेज करना है वो सब इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको मिल सके हमारे वीडियो सबसे पहले और मेडिसिन से रिलेटेड सभी जानकारी सबसे पहले। दोस्तों, रेक्सकोफ डीएक्स NF कफ सिरप सिप्ला कंपनी का प्रोडक्ट है। इस कफ सिरप का MRP 101 रुपये है। इस कफ सिरप के अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनिरामाइन मैलेट होता है। दोस्तों, इसके 5 ml कंटेन की बात करें तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg होता है और क्लोरफेनिरामाइन मैलेट यानी CPM 2 mg होता है। दोस्तों, यह एक फ्लेवर्ड बेस सिरप होता है, यानी कि मीठा होता है। इसका टेस्ट ज़्यादा ख़राब नहीं होता है। इसके डोज की बात करते हैं दोस्तों, इसका डोज अडल्ट्स में 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम। बच्चों के लिए जो 6 साल से ऊपर के हैं 5 ml 3 टाइम सुबह दोपहर शाम। जो बच्चे 2 साल से 6 साल के बीच के हैं उनके लिए 2.5 ml 3 टाइम। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके यूज की। दोस्तों, यह एक एंटी एलर्जिक, एंटी टिश्यू और ड्राई कफ सिरप है, यानी कि एलर्जी वाली खांसी जो आपको मौसम की वजह से हो जाती है या धूल मिट्टी की वजह से होती है, उस खांसी के लिए एंटी टिश्यू, जब आपको खांसी के साथ गले में खराश भी होती है तब इसका प्रयोग किया जाता है, और सूखी खांसी जो आपको लगातार कई दिनों तक चलती रहती है, हल्की फुल्की दस्तक और इस टाइप से जो होती है, उसके लिए इसका बेस्ट रिजल्ट है। दोस्तों, इस कफ सिरप, जब आप ये कफ सिरप लेते हैं तो इसके साथ में नॉर्मल एंटीबायोटिक लेना होता है। और खाने की बात करें तो इसके साथ में आपको कोई भी ठंडी चीज़ नहीं खानी, जैसे दही लस्सी है, चावल है, केला है, अचार वगैरह, इन सभी चीज़ों का आपको परहेज करना है। आपको इस कफ सिरप को 3 से 5 दिन के लिए लेना, इसमें आपका अच्छा रिजल्ट आएगा और आपकी खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।